देश आया met for a coffee and we said, okay, let's make the film. So two of the fastest narrations I have given for any actors. But it was great pleasure, great honor to work with such senior actors. This was my first time working with a senior actor like Acharya, like Tabu. Then the great association of Vishalji, Vishal Bhardwaj, Gulzar Saab. For me, they have been legends. They have been here around for more than 25-30 years. We are relative newcomers. So I had a lot of fun. It was great honor, great pleasure to work with them. Well, to talk about Drishyam, Drishyam as the word means, it's Drishya, Drishya or Drishyam, which is visual. And the entire concept is around visuals can be deceptive. What visuals you see, what is seen to your eyes is not necessarily the true thing which has happened. That is the entire base of this film. And another thing I can say is the protagonist fights for his family, any protagonist, any person. In today's times, we'll go to any extent to fight for his family. So it is his story, and on the other side, there is this lady who's missed something in her life. Her son is not being found. And it is that family, that is Rajat Kapoor and Tabu. Here I have Ajay, Devgan and Shreya. So it is basically a war between two families about what is right and what is wrong. And actually nobody is wrong, they both are correct with their own perspective, only the situation is wrong. So the entire film is around that, it's a dot thriller. Had great fun, great pleasure working with all cast and crew. Had wonderful pleasure to work with Ishita, Shreya, Mrunal and all of them. Also to work with very good technicians like Arif Sheikh, my editor. DOP Avinash Arun, my sound designers, Sanjay Alun. And of course, the legendary Gulzar Saab and Vishalji Bhardwaj. So with pleasure and honor, I would straight away present the... Ji, bilkul. Hum log poster laayenge, lekin uske pehle
आपने सर ब्रदर साहब मैंने बात की गुलजार साहब के बारे में आती एक गाना जिसने चाहे वो रेडियो हो जितने मेरे शो है उसमें मैंने प्ले करना शुरू कर दिया बहुत छा रहा है सभी लोग तो मैं चाहूँगा कि एक बार वो गाना देखते हैं उसके बाद लोग सुन ठीक आइए देखते हैं ऑडियो वीडियो इस गाने के लिए कुमार जी प्लीज विशाल जी प्लीज कर प्लीज रेखा जी आप आइए प्लीज प्लीज पोस्टर जी दिस इज द ब्रांड न्यू पोस्टर जो आपने भी देखा आप सभी के लिए बिल्कुल नया नवेला पोस्टर है बिल्कुल आराम से यस यस आप लोगों के लिए लाया जा रहा है डोंट वरी important person of my post of my caste Mr. Rajat Kapoor please and very importantly the two kids Ishita and Anand acha beech mein ye poster aa jayega tabu ji raja ji ke yes Arif Sheikh sahab आइए प्लीज यस अरे स्टील थोड़ा बैठो यार स्टील दादा अरे यार अरे स्टील खड़े बस ना अरे भाई बैठ जाओ अरे ऐसे स्टील नीचे बैठो ना सर लेफ्ट ना स्टील बस देखिए बात तो बहुत सारी करनी है एक के बाद एक करनी है लेकिन प्लीज आप लोग बैठिए ना वहां कोई खिड़की है ना टेबल है ना कुर्सी है लेकिन एक महिला फांसी लगा के मर चुकी है क्या रीजन हो सकता है एनीवन हाँ यार तुम तो डायरेक्टर हो यार तुम तो बता ही दो यार तुमने इतनी कहानियां पढ़ी होंगी चलो बताओ वो आइस पे सर सामने हो गया और वो फंस क्या बात है भाई डायरेक्टर साहब के लिए एक बार थोड़ा ताली होनी चाहिए यार मैं फीवर 104 फिल्म से गिफ्ट लेके आया था आपको तो दूंगा नहीं मैं आप तो फिल्म के डायरेक्टर हो लेकिन फिर भी ऐसा हो जाता है तब मुझे सही कैसे नहीं है सॉल्व किया आपके डायरेक्टर कमाल है कमाल है डायरेक्टर सॉल्व नहीं करेगा तो कौन करेगा हाँ ये बात भी सही है लेकिन अब ये मौका आपको नहीं दूंगा इस बार नहीं जब तक ये लग रहा तब तक मैं बात ही कर रहा हूँ आपसे कुछ नहीं दूसरा केस हो गया भाई साहब एक बिजनेसमैन था उसने बंदूक ऐसा जैसे तब्बू जी गई अंदर उन्होंने देखा कि बिजनेसमैन मरा हुआ है और वहाँ पर एक टेप रिकॉर्डर है और जैसे तब्बू जी ने जाकर उसको प्ले किया उसमें लिखा वो बोल रहा था वॉइस थी कि मैं अपनी ज़िंदगी से बहुत परेशान हूँ और इसलिए मैं मर रहा हूँ आप अरे नहीं पुलिस कौन है ना तो इन्होंने देखा और इन्होंने रिएक्शन दिया तो आप बताइए कि ये सुसाइड था या मर्डर था मरा हुआ पड़ा गोली लगी हुई उसके सिर पर एनी वन अरे बहुत बड़ा गिफ्ट है यार आप लोग बताओ ये डायरेक्टरी सब ले जाएगा है ना एनी वन मर्डर कैसे अरे सुपर क्या बात है क्योंकि मरने के बाद जब गोली मार लेगा उसके बाद रिवाइंड तो करेगा नहीं ना वो जैसे आपने चालू किया तो उसने बोल रहा था कि मैं ये हूँ और मैं अपनी जिंदगी से परेशान हूँ इसलिए मैं मर रहा हूँ क्या बात है क्या नाम सुना मैडम जीनिया जीनिया के लिए एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए कम ऑन जीनी पार्टी किधर है टीम की क्या गिफ्ट अरे भाई गिफ्ट लाया हम मनीष जरा गिफ्ट दो यार अरे बाप रे अच्छा कोलकाता से है अरे भाई कोलकाता से है वही मैंने सोचा कि इतना स्मार्ट कैसे हो सकती है यार ये सिर्फ फीवर की होगी तभी इतनी स्मार्ट है चलिए अब मैं बुलाना चाहूँगा विशाल जी को प्लीज आइए एंड रेखा जी प्लीज स्टेज पर आइए क्या खूबसूरत गाना गाया है अभी बात कर लेते हैं है ना विशाल जी बहुत ही कमाल का लो बेटा माइक दो कमाल का गाना और रेखा जी ने क्या क्या है रेखा जी ने क्या सीईओ पर क्या क्या रिएक्शन दिया ना
बहुत बढ़िया, वो जानबूझ के एम्फसाइज किया गया था। माना तेरे पीछे है सीईओ, अच्छा उसको पीछे पड़ा रहने दो, तुम अपना ध्यान बस मुझ पे रखो, उसको तो सड़ने दो। भैया गाना इसके बारे में बात करें। एक्चुअली ये पूरी फिल्म में मुझे बहुत मजा आया। एक तो जब भी अजय और कुमार जी के साथ मुझे जुड़ने का मौका मिलता है, मैं एक पलक झपकने का टाइम नहीं लगाता हूँ, क्योंकि मेरी लाइफ का सबसे बढ़िया जो एक्सपीरियंस फिल्म मेकिंग का हुआ है वो ओमकारा हुआ है। एंड आई रियली मिस वर्किंग विद अजय एंड कुमार जी। तो जब भी मौका मिलता है तो मैं वो छोड़ता नहीं हूँ। और फिर निशी के साथ मैंने एक और फिल्म का म्यूजिक किया था, मदारी का। और जब ये इस फिल्मों की बात आई तो सबसे ज़्यादा जो मज़ा आया वो ये कि मैं और गुलदार साहब चाह रहे थे कि थोड़े से हम लोग आइटम टाइप के नंबर बनाएं, और निशी ने आके सबसे पहले हमारा फ्यूज़ किया कि नहीं मुझे ए जिंदगी गले लगा लो जैसा गाना चाहिए। तो रेयरली ऐसा होता है कि डायरेक्टर आके यू नो इस एस्थेटिक्स के गाने मांगे, ये बहुत रेयर होता है। और ये वाला जो गाना है ये तो एकदम बस आई थिंक अभी 5-6-7 दिन पहले ही हमने कंप्लीट किया। और कुमार जी के साथ इसलिए मेरा म्यूजिक भी अलग होता है, ओमकारा का नैना ठग लेंगे भी इनकी वजह से बना था वो। कुमार जी अब तक गाना अच्छा ना बनाओ पीछा नहीं छोड़ते, तो मुझे फाइनली होता है कि पीछा छोड़ाना है कुमार जी से, एक अच्छा गाना बनाना पड़ेगा, तो तब तक कुमार जी पीछा नहीं छोड़ते। तो ये कुमार जी को बहुत बड़ा हाँ श्रेय है इस गाने का। और रेखा की आवाज़ इसमें बिल्कुल लास्ट मोमेंट पे जब हम मिक्स करने के लिए जा रहे थे तो डाली, क्योंकि राहत भाई के साथ हमें लग रहा था कि एक एक फेमिनिन एक थोड़ी सी डेलिकेसी आनी चाहिए गाने में, तो उसके ऊपर फिर सबका रिएक्शन अच्छा है तो इस तरीके से गाना बना। बहुत बहुत चक्करों से घूम के बना, इसका पहले स्थाई कुछ और थी, फिर इसका ये दम घुटता है मुखड़ा बना। तो पर एक अब सुन के मुझे खुद लगा, मैंने इतना 8-10 दिन बाद सुना कि आई थिंक बहुत अच्छा हुआ कि मुझे कुमार जी ने इतना पुश किया और मैंने खुद अपने आप को इतना पुश किया। रेखा जी क्या बोलना चाहेंगे? ये गाना मुझे तो बिल्कुल इल्म नहीं था कि मैं कहीं इसमें आऊंगी, और रात विशाल 3 बजे तक डबिंग सेकंड टाइम जब जो सेकंड राउंड में की थी राज साहब की, और वो करके आए और लगा उस दिन कह रहे थे आ जाऊंगा 12 बजे तक, अभी भी 3 बज गए, पहले दिन भी इतनी देर हुई थी। एंड देन ही सेड अच्छा तुम सुबह कुछ ट्राई करोगी 10:30 बजे। तो उस दिन शायद पहली बार अगले दिन ये भी हुआ कि नॉर्मली मैं उठाती हूँ विशाल को, विशाल ने 9:30 बजे उठाए कि 9:30 बजे उठ जाओ, आधा घंटा रियाज कर लो ताकि 10:30 बजे गाना है। एंड देन एक्चुअली 11 बजे डबिंग की, एंड देन करते करते विशाल ने ये सब पार्ट्स उसी वक्त बनाए, फिर कुछ और कंपोज किया था, बट देन ही चेंज्ड और अच्छा लगने लगा, और दोपहर तक आई थिंक गाना फिर मिक्सिंग के लिए भेजा गया। क्या बात है, बहुत खूब। अरिजन नारे साहब प्लीज कम ऑन द स्टेज। कुमार जी, रजत जी, अभिषेक, अरे सबसे पहले शुरुआत करें, वार्म अप कर देता हूं। अच्छा अच्छा अजय जी, सबसे पहले वार्म अप कर देता हूं मैं, अभी क्वेश्चन आएंगे धुरंधर धड़ाधड़। उसके पहले दृश्यम का मतलब क्या है? ये सवाल काफी लोगों ने मुझसे पूछा, आई थिंक एक बार रिकॉर्ड में हो ही जाए। हाँ नहीं नहीं, मैं तो बताना चाह रहा हूँ, दृश्यम संस्कृत वर्ड है दृश्य का, और जैसे कि निशी ने अभी थोड़ी देर पहले समझाया कि दृश्यम दृश्य जो दिखाया जा रहा है फिल्म में वो असलियत में है नहीं, और जो ऑडियंस को लगता है वो भी नहीं है, और जो है वो आपको दिखाई नहीं देता। तो ये है दृश्य, विजुअल्स कैन बी डिसेप्टिव इस फिल्म में, दृश्य दृश्यम। क्या बात है निशी, इस फिल्म के पीछे देखिए हर डायरेक्टर अपनी एक सोच रखता है, क्योंकि जिस तरफ से मैं सुन रहा हूँ प्रोडक्शन वालों से डायरेक्टिंग डिपार्टमेंट से सब एक ही बात कर रहे हैं कि पिछली जितनी भी फिल्में बनी उससे सबसे बेस्ट है, आपको क्या लगता है? मेरी पिछली जितनी नहीं, ये दृश्यम जो बन चुकी हैं और पहले फिल्में उनमें सबसे बेस्ट बनाई है आपने? नहीं देखो, हर एक का पर्सपेक्टिव होता है अपनी पिक्चर बनाते समय जी। मैंने इस फिल्म के पास एक स्क्रिप्ट तरीके से ही देखा, मतलब मैंने ऐसे नहीं देखा कि जैसे पहले बनाई गई है वैसे बनानी हो, क्योंकि उसका हम लोग ने मिलू चेंज किया, बैकड्रॉप चेंज किया, ज़्यादा पैन इंडिया बनाई पिक्चर, तो फिर बैकड्रॉप क्या ले, तो प्रोटैगनिस्ट का नाम होगा विजय साळगावकर, तो वहाँ से शुरू हुआ सब कुछ। तो फिर कहानी गोवा में प्लेस हुई, अभी 2 तरह के गोवा है, ज़्यादातर पिक्चरों में हमने टूरिस्टी गोवा देखा है, मतलब बीच देखा है, यॉट्स देखे हैं, बिकनीज देखे हैं, बियर देखी है जी। और एक सेक्शन है जो रूरल गोवा है जो किसी ने देखा नहीं,
which is probably 70 kilometers inside the beach. तो वो पूरा वहाँ डिजाइन किया गया कि वो गोवा में शूट होगी उस तरह का उसको स्केल होगा एंड वी ट्राइड टू स्केल अप द फिल्म एंड ऑफ कोर्स देयर इज वन डायरेक्टर्स पर्सपेक्टिव व्हिच एड्स टू इट कि आप किस तरह से उसे शूट करोगे आप किस तरह से उसे एडिट करोगे किस तरह से प्रेजेंट करोगे किस तरह का बीजीएम होगा सो दैट एटलीस्ट आई हैव डन माय वे आई हैड ओनली सीन द फिल्म वंस आई वेरी स्ट्रिक्टली अवॉइडेड सीइंग इट अगेन so that I don't lose perspective aur maine film dekhi uske baad 5 mahine ke baad probably the film started so I just had a faint idea but I followed the script and treated it as our own version kya baat tabu ji bahut dino ke baad darshan honge aapke ha ha abhi to dekha Haider mein october ki to baat hai ji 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 kyunki aaj questions bahut zabardast hain aapke liye bilkul aap kahan gayab rehti hain aap itni kam film kyun karti hain aap kyun nazar nahi aati hain भैया कोई मत पूछिए ये बहुत नए सवाल है मेरे हाँ नहीं नहीं चिंता मत की कोई नहीं पूछेगा ऐसे क्वेश्चंस है ना कोई नहीं पूछने वाला है अच्छा और क्या क्या लगता है लोग पूछेंगे हम नहीं पूछेंगे बोलिए अच्छा आपको क्या लगता है क्या पूछने वाले हैं नहीं और कुछ पूछते भी नहीं है इसके अलावा क्या बात कर रही है प्लीज ऐसा मत करना राज नाक बचा लो यार तबू जी कैसा लगा आपको जब पहली बार डायरेक्टर ने आपको बताया कि ये फिल्म है ये कहानी है एक्चुअली ओरिजिनल मैंने देखी थी क्योंकि मेरे बहुत करीबी दोस्तों ने ओरिजिनल बनाया ऑडियो में कुछ प्रॉब्लम वीडियो माइक आपका माइक उधर अच्छा मेरे बहुत करीबी दोस्तों ने इसकी ओरिजिनल फिल्म को प्रोड्यूस किया है तो मैंने ऑलमोस्ट 2 साल पहले इसकी ओरिजिनल देखी थी लेकिन कुछ उस वक्त आइडिया नहीं था कि 1.5 साल के बाद मुझे ये बहुत ही स्ट्रांग और पावरफुल कैरेक्टर जो मुझे बहुत पसंद आया था ये मुझे ऑफर होगा ये मुझे बिल्कुल ख्याल नहीं था और फिर जब कुमार जी आए और मुझे कहा कि एक तो अजय वाज प्रोड्यूसिंग इट एंड एक्टिंग इन इट तो मेरे लिए सबसे बड़ा ऑलमोस्ट यू आर देयर सो दैट वाज द बिगेस्ट ट्रम्प कार्ड मतलब मेरे लिए सबसे बड़ा एडवांटेज ये था कि अजय के साथ इतने साल के बाद काम करने का मौका मिल रहा था और कोई भी फिल्म होती with Ajay in it I would have said yes because I really wanted to reconnect and work with him and but of course this film ye film ka role itna powerful tha aur ye kahani aur Nishi direct kar rahe the aur ek baar milke hi mujhe samajh mein aa gaya ki ye bahut relaxed qisam ke director hain aur mujhe bahut maza aayega inke sath kaam karne mein in fact matlab main jitne sawal puchti hu matlab I think I beat any director टू इट बोले चलो ठीक है ये मुझसे भी ज्यादा इजी गोइंग है सो इट वॉज ग्रेट और फिर बैक टू स्क्वायर वन विशाल के साथ विशाल जी का म्यूजिक आई थिंक ये मुझे छोड़ना नहीं चाहते हैं हैदर के बाद ये मेरी पहली रिलीज है और घूम फिर के मैं फिर रिकनेक्ट हो गई हूँ उनके साथ सो दैट वॉज अ वंडरफुल थिंग और इट वॉज वन ऑफ द बेस्ट रोल्स दैट आई हैव got I must say and thank you and it's been great and Viacom has been fantastic in promoting and jo faith Viacom ko hai is film mein aur hum sab mein wo dekh ke bahut hi acha lagta hai chale ji bari aapki hai tabu ne jo bole hain wo please apan question nahi puchenge ab main idhar aa jata hu aapki taraf se question puchunga please start kijiye ko kuch अलग ढंग से पेश करने की कोशिश की है एक्चुअली ये सस्पेंस है पिक्चर तो इसके बारे में अभी बात करना अच्छा नहीं होगा जब पिक्चर रिलीज होगी सारे लोग बात कर सकते हैं आई पर्सनली फील के प्लीज विद ड्यू रिस्पेक्ट उसका सस्पेंस बहुत इंपॉर्टेंट है उसका क्लाइमैक्स बहुत इंपॉर्टेंट है तो जब पिक्चर रिलीज होगी तब ऑडियंस को पता चलेगा बेहतर है आई जी का नाम आपने मीरा रखा है मीरा बोनवर्कर से ये प्रभावित है ये नहीं एक्चुअली मुझे बाद में पता चला जब शूटिंग स्टार्ट हुई तो किसी ने मेरे को बोला कि मीरा बोरवणकर नाम की भी एक बहुत बड़ी लेडी कॉप है मतलब आई वाज नॉट अवेयर अबाउट इट उनके जो बेटे के बारे में भी कुछ छपा था इसलिए मैंने सोचा शायद आप नहीं नहीं नथिंग नथिंग तबू जी आपसे सवाल मेरा है क्या ये फिल्म पुलिस सिस्टम के अगेंस्ट है क्या By any chance. जी ये किसी के अगेंस्ट या किसी के खिलाफ या किसी के तरफदारी करते हुए नहीं है ये एक सिंपल फैमिली की कहानी है एक्चुअली जो अजय श्रेया और ये दो बच्चियां हैं प्यारी सी
उनके बारे में और उनके फैमिली में क्या होता है, एक इंसिडेंट के बारे में है और उसके बाद जो चीजें हो जाती हैं उनके साथ। और मैं और रजत, हमारी छोटी सी एक फैमिली है, और वो कैसे अफेक्ट होते हैं और ये दोनों परिवार एक दूसरे को कैसे अफेक्ट करते हैं उस सिचुएशन की वजह से। तो हम किसी के खिलाफ या ऐसा कोई स्टेटमेंट नहीं कर रहे। अजय सर, एक आम आदमी की कहानी है और कोई ऐसा पहलू था जिसको जिसको खुद में ढालने के लिए थोड़ा मुश्किल रहा हो एक पिता के रूप में या पति के रूप में? नहीं, बिल्कुल नहीं। आई थिंक एक आदमी अपनी फैमिली के लिए कुछ भी कर सकता है। ये सिर्फ इस बात से मैं ही नहीं, आप सब कनेक्ट करते होंगे, बिकॉज ऐसे बहुत कम लोग होते हैं जो ऐसा ना करें। और तो जब आप कन्विंस्ड होते हैं कैरेक्टर के बारे में, तब आपको बहुत ज़्यादा अपने आप को ढालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सिर्फ पहले एक आधा दिन थोड़ी तकलीफ हुई जब फिल्म शुरू हुई, क्योंकि निशी ने मुझे ब्रीफ दिया था कि फुल स्लीव्स पहनिए और क्योंकि बटन ऊपर तक बंद रखिए, वर्कआउट मत कीजिए, और बिकॉज ही एक सिंपल आदमी है जो अपने हाथों से नहीं अपने दिमाग से लड़ता और दिमाग से सबको मात देता। तो पहले एक आधे दिन में अगर मैं कोई शॉट में लुक भी दे रहा हूँ किसी को, तो निशी मेरे पास आता था थोड़ा सा, तो मैं कहता था मैं नॉर्मल देख रहा हूँ यार। निशी था नहीं, लेकिन ऐसे लग रहा है कि यू नो आपकी लुक ही ऐसी है, कभी भी उठ के मार देंगे। तो उसके अलावा आई थिंक इट इज वेरी कंफर्टेबल। बिल्कुल नहीं, बिकॉज कई बार एक्शन और ज्यादा इंटरेस्टिंग होता है जब वो इंटेलिजेंट एक्शन होता है, और इंटेलिजेंट एक्शन जब दिमाग से आदमी, एक आदमी पूरे सिस्टम की पुलिस को एक दृश्य में घुमा देता है, तो आई थिंक दैट वाज वेरी एक्साइटिंग फॉर मी। हेलो, मेरा क्वेश्चन अजीत जी से है। ये फिल्म साउथ की रीमेक है, तो क्या ये साउथ में भी रिलीज होगी? देखिए, हम एक हिंदी फिल्म बना रहे हैं, ठीक है, तो हिंदी फिल्मों का भी एक अपना मार्केट रहता है साउथ में, तो बिल्कुल रिलीज होगी। और आई एम श्योर वहाँ पे जो लोग हिंदी फिल्में देखते हैं उनके लिए ये एक अलग एक्सपीरियंस होगा, उन्होंने ऐसी फिल्म हिंदी फिल्म नहीं देखी होगी। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि क्या किस लैंग्वेज में बनी है, बिकॉज इस तरह से देखें तो तीन लैंग्वेजेस में बन चुकी है, राइट। आई थिंक हमें जो इसमें दिख रहा है वो है कि अगर हम इस कहानी को लेके एक हिंदी फिल्म बनाएं तो क्या वो एक एक्साइटिंग फिल्म है, क्या वो एक एक्साइटिंग स्टोरी है, और वो हर दर्जे से उस पर खरी उतरती है, और वो आप देखेंगे 31 को, तो ऑफ कोर्स रिलीज होगी साउथ में भी। हाय अजय, हाउ वाज योर एंटायर एक्सपीरियंस वर्किंग विद निशिकांत एज वेल एज गोइंग टू गोवा एंड यू नो seeing that place, the other side of Goa, how was the experience out there? Film banaye to kya wo ek exciting film hai, kya wo ek exciting story hai, aur wo har darje se us pe khari utarti hai, aur wo aap dekhenge 31 ko, to of course release hogi south mein bhi. Hi Ajay, how was your entire experience working with Nishikant as well as going to Goa and you know seeing that place, the other side of Goa, how was the experience out there? Did you get a chance to see the other place? Yeah, but I'd seen that side of Goa earlier. Singam mein bhi maine dekha tha. Singam mein bhi ek section of the film interiors mein shoot kiya gaya tha. But Goa ka hai ki Goa jab aap jaate ho to aapko kaam karne ka mood nahi hota, chutti manane ka mood hota hai. Aur Nishi kaam kar raha tha. Lekin sabse achhi baat mujhe Nishi ki ye lagti hai ki Nishi jaise Tabu ne kaha ki bahut hi zyada relaxed hai aur shaam ko 6 baje ke baad jo mujhe chahiye wo use bhi chahiye. To koi tension nahi hai. न्यूज़पेपर की बात कर रहे हैं, न्यूज़पेपर चाहिए रहता है ना, दिन भर के न्यूज़पेपर जो होते हैं 6 बजे के बाद आप लोग पढ़ते हैं, बिजी रहते हैं ना सुबह सुबह। और क्वेश्चन विशाल जी, विशाल सर, हाय सर, वी सी अ लॉट ऑफ सेलिब्रिटीज कमिंग आउट इन सपोर्ट फॉर द एफटीआईआई प्रोटेस्ट, वुड लाइक टू नो योर व्यूज फॉर द प्रोटेस्ट। चलिए फिल्म के बारे में बात कर लें, और कोई क्वेश्चन फिल्म के बारे में करेंगे, वो बात करेंगे, कहीं नहीं जा रहे हैं इधर ही। हाँ, और कोई क्वेश्चन फिल्म के बारे में बात कर लेते हैं उसके बाद सब। हाँ विशाल जी, आपने तबू जी के साथ काम किया, अजय देवगन जी के साथ काम किया, लेकिन दोनों को साथ में एक बार भी काम नहीं किया, तो क्या हम फ्यूचर में देखेंगे? मैं अभी बोल रहा हूँ, प्लीज दोनों को तैयार करो अगली फिल्म के लिए ना। बोथ आर माय फेवरेट वन। और मैं काफी टाइम से विशाल से कह रहा हूँ कि व्हाट नेक्स्ट, व्हाट आर यू थिंकिंग, तो विशाल हमेशा मुझे कहता है कि अभी ये बना रहा हूँ, इसके बाद कुछ वर्कआउट करता हूँ। Ajay, since there have already been films, Drishyam has already been made,
So there will obviously be comparisons to the film and to the actors also. So how do you take that and how do you... Really not worried about comparisons because we know that our film has shaped up very well. Everybody has performed very well and she's kept everybody in very much control. So of course the performances would be different because characters are different. Like Nishi has said that... जब कहानी गोवा की शिफ्ट हो जाती है वो कुछ और करता है वो किसी और किस्म का आदमी है और जो साउथ में फिल्में बनी है वो उसमें छोटे और छोटे विलेज की कहानी है तो सबने अलग अलग तरीके से ये फिल्में बनाई हैं अच्छी बात ये है कि ये फिल्म तीन लैंग्वेज में बनी है और तीनों लैंग्वेजेस में ये पिक्चर बहुत ज़्यादा अच्छी चली है तो आई थिंक इट्स ट्राइड एंड टेस्टेड हाय श्रेया Shreya, how's your experience working with Nishikant and Ajay? This is your first film with Ajay. How's the total experience and was it difficult to play a mother's role? No, it wasn't difficult. This is my daughter. She's adorable. You feel love for both of them the moment you see them. No, that wasn't tough. It is a very interesting role, very well edged out. There's a lot to do for every character in the film. And it's a film which has a very simple simple emotion, so an emotion which anyone can connect with. So it doesn't matter which language you speak, but when you see that film, when you see that story, when you see those characters in that situation, you instantly feel for them. And like being said before, no one's right and wrong. So I just enjoyed being in that film where it's just, you can perform and you can explore yourself. Working with Ajay, I'm a big fan of his. We've always admired and appreciated his work. So yeah, it's an honor to work with him. He's a very giving actor. Even the camera is not on him, he's performing. So, and if acting is all about reacting, it's very easy to act with him. And everyone, Nishikant is very calm, relaxed. You can ask him n number of questions and he'll calmly answer all over again and again. So it's easy to get the feel of the character when you have Nishikant directing you. And the whole team, I'm just excited to be part of it. Vishalji's music, Ulzar Saab, lyrics, and a lovely production. So will we see you more in Bollywood now, after this? Well, if the directors take me, producers take me, of course. Tabu, Haider mein aapne hum yehi mil. Here, center. तबू आपका हैदर में हमने देखा एक बहुत प्रोटेक्टिव मदर बनी है इस फाइव फिल्म में भी एक प्रोटेक्टिव मदर के किरदार में ही नजर आ रही है क्या फितूर में भी हम कुछ इस तरह का देखेंगे या कितना अलग देखेंगे आपको जब फितूर आएगी तब उसके बारे में बात थोड़ा तो बता सकती हैं नहीं इस वक्त अब लेट्स टॉक अबाउट दिस फिल्म बट आई जस्ट हैव टू से वन थिंग अबाउट तबू आई लव थैंक यू ओह थैंक यू शी इज एडोरेबल फ्रॉम गेटिंग हलीम टू बिरयानी टू ऑल द लव शी इज एडोरेबल बोलिए बहुत छोटा स्टूडियो बोलिए आप आवाज आ रही है सर्वो दृश्यम के बारे में बात करेंगे आपके सवाल क्या है बिल्कुल नहीं आया बिकॉज बीच में सब बोल रहे थे तो आपका आधा सवाल तस्वीर के बारे में आया था और आपने ये पूछा कि किसने प्लान किया था तो ऐसी चीज़ें प्लान नहीं की जाती जब आप एक जगह होते हैं तो मिलते हैं और बातें करते हैं और साथ बैठते हैं वही हुआ पता नहीं किसने खींच के वो तस्वीर बहुत लोगों ने खींची थी वहाँ तस्वीरें तो किसने कहाँ से डाल दी वो हमें नहीं पता Ajay is not working in this film right now, so we're discussing about Drishyam. Ajay ji, आपने अभी अपने रोल के बारे में बताया कि आपका किरदार जो है वो अपने दिमाग से लड़ता है तो आपको और अच्छे खन्ना के साथ एक पहले देख चुके हैं जिसमें आप अपने दिमाग से लड़ते हैं क्या आप उसी तरह के ये भी फिल्म है कौन सी फिल्म है दीवानगी दीवानगी में भी कुछ ऐसे मोमेंट्स थे जो बहुत ही ज्यादा थ्रिलिंग थे और लोगों को पता नहीं चलता था आदमी क्या कर रहा है और क्या हो जाता है इसमें भी ऐसे ही सिचुएशंस है काफ़ी बट उसमें उसमें कैरेक्टर थोड़ा नेगेटिव तरफ जाता है इसमें ही इज पॉजिटिव ही तो ये डिफरेंस है मुझे लगता है हाय
My question is to Ishita Datta, over here towards your left. This movie happened in 2 days. I gave the audition and I was finalized. So I really didn't get time to take too much feedback from her because she was not in India. But she's always been a big support, very helpful. And yeah, I think sisters always help, be it she's from the media or not. Thank you. I was very nervous. I'm still very nervous. So I had a great time and I would like to thank everybody, the whole team. It was a fabulous experience and I hope you all like my work. And that's it, I don't know what to say. My second question is to Mr. Ajit Andhare. Sir, what kind of release are you planning for the film, considering the fact that it is a content-driven film and... So I think, you know, it's first of all, it's a big film, you know. So that defines certain parameters. It will be pretty wide. That's one aspect of it. The other aspect of it is the way the whole campaign is sort of, you know, panning out. So it's a thriller. So we don't want to reveal too much. You know, we want people to experience the film. But at the same time, I think the campaign should be able to convey ki what is the pull of the story. It must be able to generate an intrigue. A curiosity honi chahiye. You should be wanting to really dying to see the film. I think if we are able to do that, I think we'll be successful. And as I said earlier also, you know, this is Ajay in a very different role. This is Ajay who's not been seen like this in a while. And I'm sure, you know, everybody is going to absolutely enjoy it. Because I think acting, cinema, any creative field is about doing something different, exploring new dimensions. And that's what this film does, you know. And that is what is reflected in the marketing as well. Yeah, Vishal ji, dam ghutta hai ka pehle aapne music banaya tha ya Guljar sahab ne uske lyrics likhe the? वो इतने प्रोसेस से निकले कि अब याद नहीं कि क्या हुआ था, क्योंकि पहले उन्होंने एक लाइन दी थी जो मैंने बनाई, फिर वो लाइन चेंज हो गई, तो फाइनली दम घुटता आया. बट आई थिंक कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ. थैंक यू सो मच. You're getting it in this. इसलिए जो आप कह रहे हैं वो मैं बहुत टाइम से करना चाहता था, जैसे कि दीवानगी हो गई, जख्म हो गई, कंपनी हो गई, तो लोग मुझे कहते थे कि आप ऐसी फिल्में क्यों नहीं करते. ऐसी फिल्में मैं इसलिए नहीं करता था क्योंकि डर लगता है कि ऐसी फिल्म या तो बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रॉर्डनरी होनी चाहिए या फिर ये ऐसी पिक्चर बहुत ज़्यादा चलेगी नहीं. तो बहुत टाइम के बाद मुझे एक कहानी सुनाई जब गई डिटेल में. दृश्यम मैंने फिल्म नहीं देखी अभी तक ओरिजिनल. आई गॉट एक्साइटेड. वरना कई कहानियां आप सुनते हैं और आपको लगता है कि ये अच्छी है, लेकिन कल तक मैं सोचता हूँ. ये ऐसी स्क्रिप्ट थी कि मैंने सुनते ही बोल दिया ओके. कई फिल्में जो होती हैं वो बॉक्स ऑफिस के परे होती हैं, मतलब कि आपको कोई इनसिक्योरिटी नहीं होती क्योंकि आपको पता होता है कि जो भी हो ये फिल्म लोगों को पसंद जरूर आएगी. तो दिस इज वन ऑफ दोज फिल्म. तो जो आप ने कहा वो जब तक मुझे सही सब्जेक्ट नहीं मिला मैंने नहीं किया, अब मिला तो कर दी. तबू ऐसा कभी नहीं होता. व्हेन आई एम एक्टिंग आई एम जस्ट वर्किंग होती, क्योंकि आपको पता होता है कि जो भी हो ये फिल्म लोगों को पसंद जरूर आएगी. तो दिस इज वन ऑफ दोज फिल्म्स. तो जो आपने कहा वो जब तक मुझे सही सब्जेक्ट नहीं मिला मैंने नहीं किया, अब मिला तो कर दिया. ऐसा कभी नहीं होता. व्हेन आई एम एक्टिंग आई एम जस्ट वर्किंग एज एन एक्टर. माय डायरेक्टर इज एट होम इन अ लॉकर. अनफॉर्चुनेटली वी डिडंट हैव वेरी मच टू डू. मोस्टली आई वाज वाचिंग, ही वाज एक्टिंग. बट द एक्सपीरियंस लाइक एवरीबडी हैज टोल्ड यू अगेन एंड अगेन, इट्स बीन वंडरफुल. तबु, आपने पहले भी पुलिस ऑफिसर का रोल प्ले किया है, तो आईजी मीरा प्ले करने में सबसे चैलेंजिंग पार्ट क्या रहा? कोई पुलिस ऑफिसर से इंस्पायर्ड रही हैं आप?
नहीं एक्चुअली फिल्म में इस कैरेक्टर के साथ इतना हो रहा है और उसके उसका खुद का पर्सनल कैरेक्टर इतना वेल डिफाइंड है फिल्म में कि वही मेरी इंस्पिरेशन थी. और टफ पार्ट ये था कि उसे बहुत ही हार्टलेस होना था और सबको मार पड़वानी थी फिल्म में, अजय को, श्रेया को, छोटे बच्चों को. तो वो मुझसे बहुत मतलब वो तकलीफ होती है देखने में, बट करने में मुझे कोई इतनी खास तकलीफ नहीं हुई क्योंकि मतलब ऑफ कोर्स जब आप कैरेक्टर में होते हो तो आप यू कांट अफोर्ड टू यू नो अलाउ योर इमोशंस टू रूल व्हाट यू आर डूइंग और कम इन द वे. बट वो बहुत हार्ड डिसीजन था. और कोई क्वेश्चन? हेलो तबू, तबू आप वैसे ही हैं. प्रैंक्स का इतना एक्चुअली समय नहीं मिला क्योंकि हमारा बहुत कम काम साथ में था, लेकिन करते तो हैं. अब हम बड़े हो गए बोल रहे. तबु क्या अब नेशनल अवार्ड जीतने के बाद क्या बहुत बेहतरीन स्क्रिप्ट आपके पास आ रही हैं? मेरे पास हमेशा ही फॉर्चुनेटली अच्छी स्क्रिप्ट आती हैं, आती थी और शायद होपफुली आती रहेंगी. विशाल जी आप पहले सबको अपना नाम बता दो. मेरा नाम रविंद्र जाटू है. वाह वेरी गुड. विशाल जी विशाल जी आपसे जानना चाहेंगे, अभी पीसे शुरू होने से पहले आपने कहा था कि आप रेगुलर जैसे सॉन्ग बनाते उससे हटके कुछ गाना बनाना चाहते थे, लेकिन निशिकांत जी आपके पास सूथिंग मोस्ट वैसे सॉन्ग लेकर आए. क्या आप वाकई में अपने जो सूथिंग सॉन्ग है उसके अलावा कुछ आइटम सॉन्ग जैसा कुछ बनाना चाहते हैं गुजार साहब के साथ? हाँ बिल्कुल, क्योंकि मुझे हिट गाने बनाने का मन करता है. पर इस तरह के गाने बड़े रेयर मिलते हैं जहाँ डायरेक्टर इस टेस्ट के साथ आए, वो बहुत रेयर मिलता है. वो तो मैं अपनी फिल्म में भी कर लेता हूँ आइटम गाने, पर इस तरह का काम करना और बाहर की फिल्म करने में बड़ा मजा आता है. सर एफटीआई का मुद्दा हम जानना चाहेंगे, आप बहुत सेंसिबल डायरेक्टर हैं, क्या राय रखते हैं एफटीआई के स्टूडेंट्स जो जिस दौर से गुजर रहे हैं उनके बारे में? आई थिंक दृश्यम के बारे में ही रहे बात तो ठीक है, वैसे आई एम विद द स्टूडेंट्स. थैंक यू गाइस, बहुत बहुत शुक्रिया. आरिफ प्लीज कम ऑन द स्टेज. आरिफ
फ्लैश नीचे लेना, क्या पता अरे बस ना खाली, चालो तो बस ना खाली। उसके एक फ्रेंड में कैमरा आ रहा है तो तुरंत चिल्ला। कैमरा चाहिए, कैमरे चाहिए। हाँ अरे मैंने होता ना तो तुम्हारे पास कार्ड है? अरे आके मेरा कार्ड है, मैं कर देगा कैमरा दे ऐसा बोलूँ। अरे मैं मारता हूँ, तुम लपटे के दफ्तर में मारता हूँ ऐसा बोलें। वो उसमें कौन देगा? उसको दूध में से लेगा वापस बोल दूँगा। हो गया था, हो गया था। उसके अंदर के यही लिया ना रे। चलो 1200 फोटो हो गए, चलो 1200 हो गए, 1200। अरे बाबू मित्र,